नमस्कार फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल। देखिए, नए नए वीडियो के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए नए नए वीडियो बना सकूं। देखिए, आज मैं आपको क्लासिक 350 की सर्विस के बारे में बताऊँगा। क्लासिक 350 या स्टैंडर्ड सेम सर्विस होगी। उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपने इसका इंजन का मेन नीचे, मैं आपको नट दिखाता हूँ नीचे। इसके नीचे, इंजन के नीचे मेन नट, ये नट खोल लेना है। इंजन का मेन नट है और एक आगे 12 नंबर का नट लगा। इसको खोलना ही बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे क्रैंक केस का जो ऑयल होता है वो भी निकलता है। देखिए, तो शुरू करते हैं। देखिए, मैंने खोल के नीचे ऑयल निकाल दिया और ये दूसरा नट, ये 12 नंबर का नट खोल के हमने क्रैंक केस का भी नट निकाल दिया है। इससे सारा इंजन का चैम्बर का नट ऑयल अच्छे से निकल जाएगा। ये देखिए, इसका ऑयल बदलने वाला हो गया। ये कम से कम 3000 किलोमीटर चल चुकी होगी। इसके बाद आपने सेकंड नंबर पे ये कार्बोरेटर साफ़ करना है। पिछले वीडियो में आपको मैं बता चुका हूँ कैसे करना है। और उसके बाद आपको इसके लिए क्या सामान चाहिए। सर्विस के लिए आपको चाहिए एक एयर फिल्टर, एक ऑयल फिल्टर और ये जेन्युइन ऑयल। उसके बाद ये हमने ये 3 नट 8 नंबर की गोटी से ये 3 नट ऑयल फिल्टर के आपको खोल देना है। देखिए, ये 3 नट खोलने के बाद आपका ये ऑयल फिल्टर बाहर आ जाएगा। देखिए, कुछ इस तरह का ऑयल फिल्टर है आपका। कल दो कल। ये देखिए, पेट्रोल से हमने अच्छी तरह इसके नट और कवर अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। एयर फिल्टर, ऑयल फिल्टर कवर और उसके नट। इसके बाद ये नीचे के ऑयल नट लगाने के बाद ये ऑयल फ़िल्टर लिया है। जहाँ तक हो सके ऑयल फ़िल्टर जेन्युइन यूज़ करना है क्योंकि इसमें हाइड्रोलिक टैबिट होते हैं और ऑयल पेपर ब्लॉक हो जाता है। इसका पेपर लग रहा है, ये पेपर फूल जाता है, ऑयल नहीं चढ़ता और किट किट की आवाज़ आती है, टिक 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 टिक। तो ये हमने फ़िल्टर खोल लिया है। इसको कैसे लगाना है, ये फ़िल्टर है, इसके साथ ओरिजिनल फ़िल्टर के साथ 2 रबर रिंग है। एक रबर रिंग आगे ऐसे रख देना अंदर। तो फ़िल्टर को हमेशा ऐसे नहीं डालना, इसको ऑयल से भर के डालना। देखिए कैसे। देखिए, ये इसको हमने जहाँ तक हो सके 15W50 अच्छी कंपनी का, किसी ब्रांडेड कंपनी का ऑयल यूज़ करना है। देखिए, मैंने इसके अंदर ऑयल से अच्छे से फिल कर लिया। इसको अच्छे से ऑयल से भर लेना और इसको ऐसे डाल देना और एक रबर रिंग आगे आएगा। इसके बाद ये कवर, इसके कवर को ऐसे लगाने के बाद ये 3 नट अच्छे से टाइट करना है। देखिए, इसकी रबर रिंग अच्छे से बैठी होनी चाहिए। देखिए,
3 नट लगाने के बाद इसको कवर को अच्छे से टाइट करना है बराबर। ये हमेशा याद रहे, बराबर, तीनों बराबर टाइट करना है। तीनों नट एक बराबर टाइट करना है। देखिए, इसके बाद हमने इसके अंदर ये ऑयल डाल देते हैं। पीछे का 1.5 नट हमने अच्छे से लगा दिए दोनों, एक 12 नंबर का, एक 18 नंबर का। इसके बाद इसमें ऑयल डाल रहे हैं। इसके बाद हमने ये इसका आप लगा देना, अच्छे से टाइट कर देना। इसको अच्छे से प्लास से अच्छे से टाइट कर देना। ये देखिए, प्लास से इसको अच्छे टाइट कर देना। अब आपकी बारी आती है एयर फिल्टर की। एयर फिल्टर में अगर ये डस्ट से भरा हुआ है तो इस कवर को अच्छे से साफ़ करना है। देखिए, ये अंदर जाके कार्बोरेटर में, उसके बाद इंजन में जाता है। इसको अच्छे से, अगर ये साफ़ होने वाला है डस्ट, तो इसको, मेरा एक वीडियो है उसको देखिए। आप अपने सिलेंसर से भी साफ़ कर सकते हैं। जहाँ तक हो सके इसको नया डालिए, और हो सके तो जेन्युइन। ऑलवेज यूज़ ओरिजिनल पार्ट्स, हमेशा ओरिजिनल पार्ट्स का इस्तेमाल कीजिए। खासकर एयर फिल्टर, देखिए ये इसका फेफड़ा, इसको हमेशा ओरिजिनल ही डालना। ये रंग पता नहीं कितनी तरह की कंपनियों के आ रहे हैं आजकल, चलो नाम नहीं लेना चाहूँगा, पर जहाँ तक हो सके हमेशा रॉयल एनफील्ड का ही इस्तेमाल करना चाहिए। ये देखिए, हमने ओरिजिनल फिल्टर लिया है और इसको इसमें फिट कर देंगे ये नट से। देखिए, आपकी बुलेट ऑफ सर्विस स्टार्ट है। सर्विस के बाद हमने स्टार्ट कर दिया और चैन को भी लुब्रिकेट डाल दिया। मेन आपके सर्विस के पॉइंट सही हैं, पर हमेशा आपने एक ध्यान रखना है, सर्विस कराते हुए ये ध्यान रखना है कि आपका जो सर्विस करने वाला मैकेनिक क्या सामान डाल रहा है। थैंक यू दोस्तों, हमेशा ये ध्यान रखिए कि आप सर्विस में क्या डलवा रहे हैं। ये ना देखिए कितने की सर्विस हो रही है। हमेशा ओरिजिनल पार्ट का ही इस्तेमाल करें। थैंक यू।